अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। कि मैंने पिछली वीडियो में ज़िक्र किया था कि मैं अपने बकरे पालता हूँ, बकरों का कारोबार करता हूँ। ये मेरे माशाल्लाह बकरे हैं। आप दोस्तों को दिखाऊँ आज बकरे। ये गुलाबी नस्ल के बकरे हैं। ये मैंने लिए हैं एक एक करके दाना। ये एक एक दाना लिया हुआ है अलग अलग से, माशाल्लाह कुर्बानी के लिए तैयार किए हैं। अगर किसी दोस्त को चाहिए तो वो सब्सक्राइब करे, बेल आइकॉन को के बटन को दबाए, और जो ये बकरे लेना चाहे तो शेयर करे और ये इनको लाइक करे। माशाल्लाह ये बहुत प्यारे बकरे हैं, बहुत ही अच्छी नस्ल के बकरे हैं। ये मैंने एक एक करके एक एक मंडी से अलग अलग करके लिया हुआ है। ये माशाल्लाह ये बकरे बहुत ही खूबसूरत हैं। अगर ये हमारा देहात का कारोबार है, हम देहात में रहते हैं, गांव में अपने। ये हैं बकरे मेरे माशाल्लाह। ये एक एक बकरा मैंने चुन चुन के लिया है। ये जो आपको दिखा रहा हूँ बकरे, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे बकरे हैं। आप दोस्तों को ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना, इसको सब्सक्राइब करना और इसको तमाम दोस्तों से शेयर करना। ये अभी 2 दांत नहीं हुए, ये खीरे बकरे हैं। ये माशाल्लाह ये बकरी है दूध के लिए। अगर किसी दोस्त को चाहिए, किसी के पास दूध नहीं हो तो वो शेयर करे, उसको मैं दूध भिजवा दूंगा। ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरे माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत बकरे हैं, गुलाबी नस्ल के हैं, कामोरी नस्ल के हैं। अगर किसी दोस्त को चाहिए तो वो कमेंट करे, लाइक करे, शेयर करे। और जिस दोस्त ने भी अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकॉन को दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं रोज़ अपनी नई नई वीडियो भेज सकूँ दोस्तों के लिए। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब लोग दुआ करें। अल्लाह ताला मेरे जानवरों को सेहत और सलामती दे। और तमाम दोस्तों से गुजारिश है, जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, इस वीडियो को सब्सक्राइब करे, लाइक करे। जिस दोस्त को बकरे चाहिए वो कमेंट करे, कुर्बानी के लिए चाहिए। बकरा ईद पे ले जाता हूँ इनको मंडी में। किसी भी दोस्त को चाहिए तो वो अपना
व्हाट्सअप नंबर भेज दें या बकरा ईद के दौरान रब्ता करे। ये बकरे मैं उसको उधर ही पहुंचा दूंगा रिहाइशगाह पे। माशाल्लाह ये बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही प्यारे हैं। सब लोग दुआ करें मेरे बकरों के लिए। उम्मीद है सब दोस्त खुश होंगे। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तमाम दोस्तों को प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और दोस्तों में शेयर करना। आज की इतनी वीडियो, अगली वीडियो के लिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।